बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे मैंगो डेज़र्ट। बहुत टेस्टी सी ये रेसिपी है, बहुत मज़े की। इंशाल्लाह हमारी भी ये रेसिपी बनेगी। फ्लेम अभी ऑफ है। फ्राई पैन में डाल दिया हमने दूध 750 मिलीग्राम। 3 चम्मच इसमें डाल लिए हैं कस्टर्ड के, साथ ही 3 ही चम्मच हमने इसमें चीनी के शामिल करने हैं। वैसे मैं आपसे इसकी रेसिपी तो शेयर नहीं कर रही, बस ये आपको दिखाना है कि ये हमने कस्टर्ड भी साथ बनाना है। इसके सबसे पहले हमने कस्टर्ड बनाना है, क्योंकि इसे हमने ठंडा करना है, इसलिए सबसे पहले इसे तैयार करेंगे। फ्लेम ऑफ करके इसे अब हम पका लेंगे अच्छी तरह से। सारी चीज़ें हमने इसमें शामिल कर लेनी है और शामिल करने के बाद हमने फ्लेम को ऑन करना है। ये जैसे ही गाढ़ा हो जाएगा 3 से 4 मिनट इसे लगते हैं। मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे इसे नहीं पकाएंगे, क्योंकि इस तरह फिर दूध फटाफट से खुश्क हो जाता है और इसमें से ये जो एक ख़ास स्मेल सी होती है इसकी, वो ख़त्म नहीं होती। उसे पकाने के लिए हमें कम से कम 4 मिनट हमें पकाना चाहिए, कम से कम। इससे ज़्यादा हो जाए, यानी कि 4 से 5 मिनट भी अगर हो जाते हैं तो ठीक है, पर इससे ज़्यादा हमने इसे नहीं पकाना। मीडियम फ्लेम पर इसे हमने 5 मिनट तक पका लेना है। जैसे थिक होगा तो कस्टर्ड हमारा हो गया तैयार। दूसरी तरफ हमने जग में डाली है 2 कटिंग आम की, साथ हमने टेस्ट के मुताबिक हमने चीनी का इस्तेमाल किया। वैसे मैंने 3 चम्मच डाला है इसके अंदर मीठा, और 2 हमारे पास ये थे मैंगो दरमियाने साइज़ के, साथ हमने फ्रेश क्रीम और थोड़ा-सा हमने इसमें दूध शामिल कर लिया। ये गाढ़ा-सा पेस्ट बन जाएगा। ये दूसरा स्टेप है इस चीज़ डेज़र्ट का। ये भी हम तैयार कर लेंगे इस तरह से। बहुत ही आसान सी और बहुत ही मज़े की ये रेसिपी है। आपने इसे ज़रूर ट्राई करना है। इंशाल्लाह ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ हलाल में इज़ाफ़ा फ़रमाए, आमीन। हमने जूसर को लिया है चला, ये एक पेस्ट गाढ़ा-सा तैयार हो जाएगा। ये भी हमने उसमें शामिल करना है। ये बिस्किट हैं, 4 पैकेट मैंने बिस्किट्स के लिए हैं। जितने इस्तेमाल होंगे इतने करेंगे, जो बच जाएँगे इसके ऊपर हम गार्निश के लिए इस्तेमाल करेंगे। इसकी एक बाउल में हमने लगा लिया है तय बिस्किट की। थोड़ा-सा इस पे डालेंगे दूध। सारे बिस्किट्स पे इतना दूध हमने शामिल करना है कि सारे बिस्किट पर थोड़ा-थोड़ा सा दूध डल जाए, ताकि ये नरम हो जाएँ। और इसके ऊपर बाकी की फिर जो हमने चीज़ें तैयार करके रखी हैं, उनकी हमने तह लगानी है, जिस तरह हम आम तौर पर बिरयानी बना लेते हैं। ये समझ लें कि ये भी हमारी एक मीठी-सी बिरयानी है। उसी सेम वही मतलब तरीका है हमारा। बिरयानी तो नहीं है वैसे, ये तो एक मज़ाक की बात है, लेकिन ये कि वही तरीका है हमारा। ये बिल्कुल सेम हम तह लगाएँगे। सबसे पहले बिस्किट की, फिर हमने जो मैंगो एक पेस्ट हमने तैयार करके रखा हुआ था, वो डाल दिया उसके ऊपर हमने। बिल्कुल इसको बराबर करेंगे। ऊपर एक बिस्किट की तह हम दोबारा लगाएँगे। इसी तरह जिस तरह की हमने नीचे लगाई है, वैसे इसकी जगह आप टी केक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कप केक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बिस्किट चाहे कोई भी हो, ये नहीं कि ज़रूरी यही बिस्किट इस्तेमाल करने। बिस्किट कोई भी ले लें आप, जो भी आपको पसंद हो। तो इसी तरह हमने दूसरी दफ़ा फिर बिस्किट की तह हमने लगा ली है और इसके ऊपर हमने कस्टर्ड शामिल करना है। कस्टर्ड भी हमने बना के रखा हुआ है। कस्टर्ड भी इसी तरह हमने डाल लेना है। ये रेसिपी बहुत टेस्टी है। यकीन करें कि आप अगर इसे बनाएँ तो आप कस्टर्ड को भूल जाएँगे, इतनी टेस्टी है। ये बिस्कुट का चूरा करके हमने रखा हुआ था। मैंगो की कटिंग करके हमने रखी हुई है, जो कि हम गार्निश में इस्तेमाल कर रहे हैं। एक दफ़ा हमने मैंगो का पेस्ट बनाया था और दूसरी दफ़ा हमने मैंगो के ऊपर गार्निश करनी है, क्योंकि ये मैंगो डेज़र्ट है, तो मैंगो का इस्तेमाल इसमें ज़्यादा होगा। हमने कस्टर्ड भी मैंगो वाला इस्तेमाल किया है इसमें। सारा टेस्ट जो है वो हमने इसमें मैंगो का ही दिया है। बहुत मज़े की ये रेसिपी है। इसे हमने यख ठंडा, बिल्कुल बहुत ज़्यादा ठंडा हमने करके इस कोशिश करें कि पहले हम इसे रेफ्रिजरेटर में रखें। यख ठंडा हो तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा होगा। फिर आप जैसे चाहे इसकी कटिंग कर सकते हैं। ये फिर तकरीबन ज़्यादा, अभी तो यहाँ थोड़ा नरम है, फिर ज़्यादा थिक हो जाएगा। फिर इसकी कटिंग करना भी आसान है बिल्कुल। ऊपर गार्निश के लिए भी हम इसमें फ्रेश क्रीम इस्तेमाल कर रहे हैं। जिस तरह चाहे आप कोई भी डिज़ाइन बनाएँ, बस ये कि खूबसूरत लगना चाहिए। गार्निश का मकसद ही यही होता है कि ऊपर से खूबसूरत लगे। ये ड्राई फ्रूट हैं, पिस्ता और बादाम की मैंने कटिंग करके रखी हुई थी। ये भी ऊपर डाल ली है। वैसे आप कोई भी नट्स इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा फ्रूट अगर आपको पसंद हो कोई, तो इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमने इसमें मैंगो का ही इस्तेमाल ज़्यादा करना है। तो ड्राई फ्रूट का भी इस्तेमाल हो गया। ये बिस्किट जो हमने थोड़ा-सा चूरा करके रखे हुए थे, वो भी ऊपर डाल दिया। रेसिपी तकरीबन हमारी हो गई है रेडी। खूबसूरत सी रेसिपी और इतनी ही मज़े की रेसिपी है। आजकल गर्मी है, गर्मी में इसे ठंडा करें, बिल्कुल
या ठंडा। तो फिर इसे इस्तेमाल करें। बहुत मज़ेदार सी रेसिपी हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप बनाएँ, खाएँ और मुझे भी अपनी दुआओं में शामिल रखें। आप मेरे लिए दुआ किया करें, मैं आप लोगों के लिए दुआएँ करती हूँ। तो इस तरह दुआएँ एक-दूसरे के लिए करते रहना चाहिए। अल्लाह हाफ़िज़।